أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم. بلى ونحن على ذلك من الشاهدين. محترم حضرات، سامعین کرام، حاضرین مسجد، عزیز اور بزرگو، یہ قرآن مقدس کے تیسویں پارے کی مشہور سورت سورۃ التین کی پاکیزہ نورانی مبارک باعظمت آیتیں ہیں. دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان مقدس آیات کی روشنی میں صحیح اور سچی بات عرض کرنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. قرآن کریم کی سورت کا نام ہے تین، اور تین کے معنی ہیں انجیر. قرآن کی سورت کا سب سے پہلا کلمہ تین ہے، انجیر، اسی کی مناسبت سے اس کا نام ہے سورۃ التین. اور یہ سورۃ پاک مکیہ ہے، یعنی ہجرت کا واقعہ پیش آنے سے پہلے اللہ کے حبیب مدنی آقا تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر نازل ہوئی. اس سورۃ مبارکہ میں آٹھ آیتیں ہیں اور 150 حرف ہیں، یعنی اس کی تلاوت کو اگر سن لیا جائے تو صرف سننے پر 150 نیکیاں اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے. ایک آدمی پڑھتا ہے اور ہزاروں آدمی سنتے ہیں، ایک آدمی پڑھتا ہے اور ہزاروں آدمی سنتے ہیں، تو ان میں سے ہر آدمی کو اللہ تعالیٰ 150 نیکی عطا فرمائے گا. ایک آدمی ذریعہ بن گیا، کتنے لوگوں کے نیکیاں حاصل کرنے کا. اللہ تعالیٰ چونکہ اس کو ذریعہ اللہ نے بنایا ہے، اس لیے اس کا ثواب سننے والوں سے زیادہ ہوتا ہے. اس کا ثواب کتنا ہوگا؟ 1500. ان کو اگر 150 نیکیاں ملی تو پڑھنے والے کو 1500 نیکیاں ملیں گی. یہ قرآن کی صرف ایک سورت کے پڑھنے کا ثواب ہے، جس میں صرف آٹھ آیتیں. جب ایک سورت کی تلاوت پر 1500 نیکیاں مل رہی ہیں، سوچیے اور اندازہ لگائیے کہ پورا قرآن پاک شروع سے آخر تک جس کو پڑھنے کا شرف حاصل ہو اور جس کو تلاوت کی توفیق ہو جائے، اس کے دامن میں کتنا بڑا نیکیوں کا ذخیرہ جمع ہو. اور پھر زندگی میں ایک مرتبہ نہیں بلکہ اللہ والے توفیق کے اعتبار سے زیادہ سے زیادہ تلاوت کرتے، کم سے کم مقدار حدیث میں آئی ہے کہ 3 دن میں ایک آدمی پورا قرآن پاک پڑھ لے. 3 دن، تو اگر 3 دن میں قرآن پڑھے گا تو ایک مہینے میں کتنے قرآن ہو جائیں گے؟ 10 قرآن. اور جب ایک مہینے میں 10 قرآن ہوئے تو سال میں کتنے ہو جائیں گے؟ کتنے
120। 120 कुरान का सवाब कितना होगा सोचिए आप। और अगर इतना नहीं हो सकता तो कम से कम इतना तो होना चाहिए कि हर हफ्ते में कुरान ख़त्म। कुरान में नीचे लिखा होता मंजिल, इस तरह कुरान में 7 मंजिलें हैं। ये हिसाब है काहे का, हफ्ते भर में कुरान के मुकम्मल करने का। रोज़ाना एक मंजिल पढ़ें तो 7 दिन में 7 मंजिलें, पूरा कुरान मुकम्मल हो जाएगा। एक महीने में 4 हफ्ते होते हैं, तो इस तरीके पर 4 कुरान हर महीने में ख़त्म हुए। जब हर महीने में 4 ख़त्म हुए तो एक साल में है 48 कुरान पाक हो गए। कितना बड़ा ज़खीरा उसके हाथ में। अगर ये भी नहीं हो सकता तो फिर महीने में तो एक कुरान ख़त्म कर लो, महीने में एक कुरान। जो महीना है, जो दिन है, जो तारीख है, वही 12। अगर पहली तारीख है तो पहला 12, दूसरी तारीख है दूसरा 12। उस तारीख में पढ़ना है। अगर सुबह पढ़ते हैं नहीं पढ़ सके, जोर में पढ़ेंगे। जोर में नहीं पढ़ पाए तो असर में पढ़े। इस तारीख में मुकम्मल कर लेना है। अगर आदमी इसका मामूल बना ले तो कोई मुश्किल नहीं है। इस तरह हर महीने में एक कुरान मुकम्मल हो और साल में 12 कुरान पाक। और रमज़ान का जब महीना आएगा तो रमज़ान के महीने में ज़्यादा पढ़ा जाता है, इसलिए 12 नहीं होंगे, उससे ज़्यादा हो जाएंगे। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह रमज़ान के महीने में 61 कुरान ख़त्म करते थे। एक रात में, एक दिन में और एक तरावीह में, पूरे महीने की तरावीह में एक कुरान, एक दिन में एक रात में। आप सोचिए। और जिस जगह कुरान पढ़ा जाता है उस जगह में बरकत होती है। वैसे तो कहीं भी पढ़ ले आदमी, लेकिन हर आदमी ये चाहता है कि बरकत हमारे घर में हो, बरकत हमारे घर में हो, हमारी दुकान में हो। इसलिए जहाँ पढ़ेगा वहाँ बरकत, और जितना पढ़ा जाएगा उतनी बरकत। कुरान पढ़ने वालों को बरकत की शिकायत नहीं करना चाहिए। जिनके पास कुरान हो और वो लोग कहें कि हमारे वहाँ बरकत नहीं होती, तो ये बात मानने के लायक नहीं। अगर नहीं होती तो इसका मतलब ये है कि उन लोगों को एहसास नहीं है कि हमारे पास बरकतों का ख़ज़ाना है, लेकिन हमें एहसास नहीं है कि इतना बड़ा ख़ज़ाना हमारे पास है। और हम इधर उधर जा रहे हैं कि अगरबत्ती फूंक दीजिए, पानी पड़ दीजिए ताकि बरकत हो। वो ये तो उस आदमी की मिसाल ऐसी बताई गई है जिसके सर के ऊपर रोटियों से भरा हुआ टोकरा रखा हो और उसको पता ना हो कि इतनी रोटियां मेरे पास हैं, और मोहल्ले के एक एक दरवाजे पर खड़े होकर वो भीख मांग रहा हो, एक टुकड़ा मुझे रोटी का दे दो, एक टुकड़ा मुझे रोटी का दे दो। तो ऐसे आदमी की हालत काबिले तरस है। उसको पता नहीं इतनी रोटियां मेरे पास मौजूद हैं। एहसास हो तो ना मांगे, एहसास ही नहीं। खजाना घर में है मौजूद, फिर भी आह मुफलिस हैं। खजाना घर में है मौजूद, फिर भी आह अफसोस, फिर भी मुफलिस हैं, गरीब हैं।
भटकते फिर रहे 400 ऐवाए नादानी, इस बरकत की तलाश में कहाँ कहाँ घूम रहे, किस किस के पास जा रहे हैं, और बरकत खुद ही घर में मौजूद। आज हर घर में बेबरकती है, उम्र में बेबरकती, घर में बेबरकती, खाने में बेबरकती, तनख्वाह में बेबरकती, दौलत में बेबरकती, बरकत कहाँ गई, खत्म हो गई। एक साहब कहने लगे कि चार भाई थे और उनमें से तीन का इंतकाल हो गया, एक ही बाकी बचे, वो कौन थे? कहने लगे रहमत अली, बरकत अली, अजमत अली, मोहब्बत अली। बरकत अली, रहमत अली, मोहब्बत अली, कहले तीनों मरहूम हो गए। अब न बरकत बाकी है, न रहमत बाकी है, न दिलों में मोहब्बत बाकी है। कहले एक बचे, उनका नाम है मतलब अली। क्या नाम है? मतलब अली। अपना मतलब पूरा हो बस, दूसरा आदमी बाढ़ चूल्हे में जाए। लोग कहते हैं कि लखनऊ की तहजीब क्या है कि पहले आप, पहले आप, ये तहजीब है, ईसार है कि हम बाद में अपनी जरूरत को पहले आप। मगर ये तहजीब किसी जमाने में थी, आज नहीं है। आज क्या है? पहले हम, पहले हम, बाद में कोई और। अपना फायदा पूरा हो बस। इसीलिए मोहब्बत, रहमत सब खत्म हो गए, और सारी चीजें कहां हैं? कुछ नहीं खत्म हुआ, सब आपके पास है। बरकत भी है, रहमत भी है, उल्फत भी है, ये खजाना है बहुत बड़ा। क्या चीज है जो इस खजाने में नहीं? और वो खजाना क्या है? अल्लाह ताला का कलाम, कुरान पाक। जहां पढ़ दिया जाए वहां मोहब्बत भी है, वहां बरकत भी है, वहां शिफा भी है, वहां अल्लाह की रहमत भी है। कुरान तो रहमत को और बरकत को और अल्लाह की मदद को ऐसे खींचता है जैसे मकनातीस और चुंबक काय को खींचता है? लोहे को। चुंबक लोहे को खींच रहा है, ऐसे कुरान पाक जो है ये बरकत को खींचता है, रहमत को खींचता है, अल्लाह ताला की तरफ से मदद को खींचता है। तो हमारे पास है तो चुंबक, मगर हम इस्तेमाल नहीं कर रहे। चाबी है हमारे पास खजाने की, मगर हम उसे इस्तेमाल नहीं कर रहे। तो इसमें कसूर किसका है? हम ही लोगों का है। बड़ी गफलत है, हमने इसकी अहमियत को नहीं समझा। अगर हम अहमियत को समझते तो कुरान के साथ हमारा ये ताल्लुक इस तरह ना हो जिस तरह है। हमने कुरान को काहे की किताब समझा? सवाब की। पढ़ लो तो सवाब मिलेगा, और ज्यादा सवाब की जरूरत हमें है नहीं। कुरान को काहे की किताब समझा? कोई बीमार हो जाए तो पढ़ के दम कर दो तो उससे बीमारी अच्छी हो जाएगी, बेशक कुरान में शिफा है। लेकिन कुरान इसलिए थोड़ी नाजिल हुआ, कुरान में बहुत कुछ है तुमने समझा नहीं। ये फिर इसलिए हमने कुरान का मसरफ समझा, जब नया मकान बने, जब नई दुकान खुले तो वहां चार लोगों को जमा करके कुरान खानी किराए पर लोगों को बुला के करा दी जाए।
ये भी महरूम ही है ना, जिनको बुलाया है आपने वो कुरान पढ़ लें। और आप क्या है, यहूदी है क्या, खुद क्या है, ईसाई है, खुद मुसलमान नहीं है, आप नहीं पढ़ रहे हैं, आप पैसे दे के पढ़वा रहे हैं। पैसे दे के पढ़ना और पढ़वाना दोनों नाजायज, उसको ही नहीं सवाब मिलेगा जो पढ़ रहा है, तो तुम्हें क्या मिलेगा। लोगों को बुलाना, इकट्ठा करना कुरान पढ़ने के लिए, आओ कुरान पढ़ो, ये मकरूह है, मकरूह। कुरान पढ़ना मकरूह नहीं, ये तो सबसे बड़ी उम्मत की इबादत है। लेकिन जिसके लिए जमा करने के लिए शरीयत ने नहीं कहा गया, उसके लिए ऐलान करना ये इबादत नहीं है। हर मस्जिद में ऐलान हो रहा है साहब, इंतकाल के बाद, आज फुला का इंतकाल हो गया और कल फजर की नमाज के बाद रसूली मस्जिद में कुरान खानी होगी। कौन सी नमाज के बाद, जिसमें ज्यादा लोग आते हैं ना, फजर में। जो बिदत होती है ना, तो बिदती आदमी की अकल सबसे पहले अल्लाह छीन लेता है। अबे कुरान पढ़वाना ही था अगर, तो कम से कम मगरिब में ऐलान करता, ज्यादा लोग होते, असर में, ईशा में, फजर में, जिसमें तो जो नमाजी हैं वो भी नहीं आते, वो भी नहीं आ पाते, तो फजर में ऐलान कर रहे हैं साहब। और ऐलान कर क्यों रहे हैं आप, ये शरीयत के एतबार से तो जायज नहीं है। अगर कोई बहुत बड़ा आलिम हो और ईद की नमाज हो और वो अजान कहे ईद की नमाज के लिए, सबसे बड़ा मजमा कहाँ होता है, ईदगाह में होता है, बकरीद में होता है, आज तक उसमें अजान नहीं है, क्यों नहीं है आखिर, जोहर में है, असर में है, मगरिब में है, ईशा में है, ईद में क्यों नहीं है। का इसका ताल्लुक अकल से नहीं है, इसका ताल्लुक नकल से है, शरीयत से है। जहां ऐलान करना साबित है वहां ऐलान करोगे तो सवाब मिलेगा, और जहां ऐलान करना साबित नहीं है अगर ऐलान करोगे तो क्या होगा, सिर्फ सवाब नहीं मिलेगा, नहीं, गुनहगार होगे तुम। ये बिदात है, कुल्लु बिदातिन ज़लाला, हर बिदात गुमराही है, वकुल्लु ज़लालतिन फिन्नार, और हर गुमराही जहन्नम में ले जाने वाली। जिस चीज की शरीयत में है नहीं कि ऐलान करो, वहां ऐलान कर रहे हैं आप। बाल लोग क्या कर रहे हैं कि जनाजे की नमाज में तो अजान होती नहीं है, नमाज भी हो जाती है, जनाजा भी हो जाता है, तो कहते हैं चलो भाई कब्र ही पे अजान दे दे, और कब्र पे अजान हो जाए। ये ऐलान अजान कैसी है, अजान के बाद तो नमाज होती है, या नमाज पहले और अजान बाद, वही बिदत है ना। और बिदती आदमी की अकल मारी जाती, अगर उसके बाद अकल होती तो वो ऐसा काम ही क्यों करता, नमाज पहले हो रही अजान बाद में हो रही, जब जी चाहे अजान कह दे आदमी, इसकी इजाजत नहीं है। एक साहब ने उसका रीजन बताया कि अजान कहां करो, अगरचे अल्लाह के नबी ने नहीं कहलवाई, साहबा ने नहीं कहलवाई, मगर तुम कहना, क्यों कहना, कहले फायदा बहुत है, कोई मतलब अली, क्या फायदा है, कहले जब अजान हदीस में है, जब अजान कही जाती है तो शैतान उस आवाज को बर्दाश्त नहीं कर पाता और बहुत दूर भाग जाता है, जहां तक कि आवाज न पहुंचे, इतनी दूर चला जाता है। तो मरने के बाद कब्र में लिटा दिया जाए तो वहां शैतान आकर के दखल अंदाजी न करे, इसलिए तुम अजान कह देना। देखा आपने, शैतान भाग जाए, जिंदगी भर तो शैतान को गले से लगाए रहे और मरने के बाद कब्र में भगा रहे शैतान को। और उन साहब ने काम और किया आगे बढ़ के,
कह लगे सबकी खबरों पर तो एक मरतबा कही जाती है, मेरी खबर पर डबल कही जाए। जाहिर है ये शैतानी काम सबको सिखाया है तो उनके साथ बड़े एक शैतान होंगे, डबल कही जाए। तो गर्दे की ये ऐलान साबित ही नहीं है। इसी तरीके से दुआ, दुआ होगी आ जाना, आज दुआ होगी, ये दुआ का ऐलान क्या है? कल तीन दिन का इज्तिमा है और आज दुआ, दुआ है भाई, आज दुआ है चलो, आज दुआ है चलो, आज दुआ है चलो। ये ऐलान क्यों कर रहे हैं आप? किसने कहा आपसे? ये नफिल इबादत है, जो नफिल इबादत हो उसके लिए ऐलान करना ये क्या है? शरीयत है, घर का खेल नहीं है, जिसने चाहा ऐलान कर दिया। तो गर्दे की फिर कुरान ना पढ़ा, कुरान खूब पढ़ो। हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अगर आदमी अपने घर पे बैठकर मरने वाले के लिए बगैर किसी के कहे हुए सिर्फ तीन मरतबा कुल्लू अल्लाह शरीफ पढ़े और बख्श दे तो फरमा उसका सवाब ज्यादा है अगर पूरे महल्ले को जमा करके पचासों कुरान खत्म कर दिए जाएं, उसका सवाब उतना नहीं होगा जितना तीन मरतबा कुल्लू अल्लाह शरीफ का सवाब हो। क्यों? ये सुन्नत के मुताबिक है और वो सुन्नत के खिलाफ है। जो चीज सुन्नत के मुताबिक हो अगरचे थोड़ी हो उसके अंदर वजन होगा, उसमें नूर होगा। घर पे जो आदमी पढ़ेगा जाहिर बात है जबरदस्ती तो पढ़ेगा नहीं, उसको मरने वाले से ताल्लुक है, मोहब्बत है, इसने इशारे साफ कर दिया। न किसी ने कहा अच्छा अगर ना पढ़ता तो ताल्लुकात खराब हो जाएंगे क्या? तो ताल्लुकात भी नहीं खराब हो। और ये जो कुरान खानी आप कर रहे हैं लोगों को बुलाकर, यहां जो आदमी आ रहा है वो ताल्लुक की वजह से नहीं आ रहा है, काहे के लिए आ रहा है? आपके डर में आ रहा है। अगर न गए तो फिर खैरियत नहीं है। मियां बाप मरे तो कुरान खानी तक पे तो आप आए नहीं, बताइए ताल्लुकात खराब हो जाए। आदमी क्या कह रहा है? फुला के बाप मर गए हैं साहब, इतने वक्त कुरान खानी जाना पड़ेगा। ये जाना पड़ेगा मतलब क्या है? जी तो नहीं चाह रहा था मगर मजबूरी, ताल्लुकात भी तो निभाना है। जब आदमी इस तरह जाके कुरान पढ़ेगा तो उसको सवाब नहीं मिलेगा। सुन्नत के मुताबिक जो अमल हो उसमें वजन ज्यादा, उसका सवाब ज्यादा है, और खिलाफ सुन्नत काम चाहे ज्यादा अच्छा नजर आए उसमें वो वजन नहीं। एक आदमी नमाज पढ़ रहा है और नमाज में जब वो आंखें बंद कर लेता है तो वसवसे नहीं आते, इधर उधर दिमाग उसका नहीं जाता। और अगर आंखें खोल के नमाज पढ़ते हैं तो दिमाग भटकता है, ख्यालात आने लगते हैं। तो ऐसी नमाज जिसमें ख्याल ना आए, जहन न भटके, ज्यादा अच्छी है। ऐसी नमाज से जिसके अंदर ख्यालात आए लेकिन फिर भी वो नमाज जो आंख बंद करके पढ़ी जाए, उस नमाज से वो नमाज अच्छी है जो आंख खोल करके पढ़ी जाए अगरचे उसमें ख्यालात आए हो। क्यों? आंख बंद करके नमाज पढ़ना खिलाफे सुन्नत है और आंख खोल कर नमाज पढ़ना सुन्नत के मुताबिक है। सुन्नत के जो मुताबिक अमल होगा वजन उसी में होगा। एक साहब ने एक बुजुर्ग से कहा कि हजरत मैंने जन्नत देखी ख्वाब में और एक हूर भी देखी मैंने, बड़ी खूबसूरत, बेइंतहा खूबसूरत, मैं बयान नहीं कर सकता, लेकिन मैंने देखा कि उसकी आंखों में रोशनी नहीं, आंखों से अंधी है। तो उन बुजुर्ग ने कहा तुम नमाज आंखें बंद करके पढ़ते हो लगता। कहे हां बात तो सही। कहे जो हूर आपने देखी है वो आपकी नमाज है, यही आमाल कयामत के दिन कब्र में
और कयामत के दिन हसीन शक्लों में तब्दील कर दिए जाए, जहां बाप भाई बहन चाहने वाले दोस्त अहबाब कोई नहीं अंदर जाता, कब्र तक बस, आगे कुछ नहीं। कब्र तक पहुंचाने वालों अब तुम्हारा शुक्रिया, अब यहां से अकेले ही चले जाएंगे हम, मुट्ठियों में खाक लेकर दोस्त आए वक्त दफन और जिंदगी भर की मोहब्बत का सिला देने लगे, दो मुट्ठी मिट्टी बखत, आगे कोई नहीं जाता। और वो है वहशत का घर, तन्हाई का घर, जो वहां जाए और वहां साथ न छोड़े और वहां तसल्ली दे, वही है सबसे मुबारक आदमी और वही सबसे वफादार है। वो कौन है? फरमाया अच्छे आमाल। ये कब्र में आएंगे और कैसे हसीन शक्ल सूरत में आएंगे और कहीं घबराना नहीं, हम तुम्हारे साथ हैं। नहनु औलियाउकुम फिल हयाति दुनिया और फिल आखिरा, हम तुम्हारे रफीक दुनिया में भी थे और हम तुम्हारे साथ आखिरत में भी रहेंगे, हम तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ेंगे। ऐसा जो वफादार साथी है, हम लोगों को उसी से ताल्लुकात खराब हैं, है ना, जो कभी साथ ना छोड़े उसी की कदर हम लोग नहीं करते। और जो साथ छोड़ देंगे, औलाद हो, माल हो, अज़ा अकरमा हो, उनकी हम लोग कर्ज कर रहे हैं। तो क्या होता है? अच्छे आमाल अच्छी शक्ल में और बुरे आमाल बुरी शक्ल में तब्दील कर दिए जाएंगे। क्या कहेगा वो? सांप बना दिया जाएगा। क्या चीज? वो माल जिसकी ज़कात नहीं दी गई, गंजा सांप, जहरीला, और गले में तौक के तरीके से लिपट जाएगा और डसेगा और कहेगा मुझे पहचाना नहीं है आपने, मुझे जाना नहीं है आपने, हम कोई और थोड़ी हैं। अना कर्ज़ुका अना मालुका, मैं तुम्हारा खजाना हूं, मैं तुम्हारा माल हूं जिसकी तुमने ज़कात नहीं दी थी। देखा आपने, अच्छे आमाल अच्छी शक्ल में, बुरे आमाल बुरी शक्ल में। तो और देखिए, वो सुन्नत के मुताबिक जो अमल होता है उसमें नूर होता है, उसमें वजन होता है, अल्लाह के वहां ज्यादा मकबूल होता है। तो इसी तरीके से हमने कुरान का मकसद क्या समझा कि ऐलान कर दिया जाए कुरान खानी बरकत के लिए। बेशक कुरान में बरकत है, मगर यह तरीका सही नहीं। खुद पढ़ो तो बरकत हो, एक आयत पढ़ोगे तो बरकत होगी, कुरान का एक लफ्ज पढ़ोगे तो बरकत होगी, लेकिन जिस तरह पढ़ना चाहिए वैसे पढ़ो। ये किराए के जो तुमने मंगाए हैं उनको खाना भी खिला रहे हैं, उनको पैसे भी दे रहे हैं, जैसी रूह वैसे ही फरिश्ते हैं फिर। तो अर्ज़े कि कुरान के नुज़ूल का मकसद क्या है? पूरी जिंदगी कुरान के मुताबिक हो। पूरी जिंदगी कुरान के मुताबिक कब होगी? खाली तिलावत करने से नहीं हो, सिर्फ कुरान की जियारत से नहीं होगी, कुरान को घोल कर पीने से नहीं होगी, सराहने सूरह यासीन पढ़ देने से नहीं होगी। कैसे होगी? कुरान के पर अहकाम पर अमल किया जाए और बंदों को जिस जिस चीज की जरूरत है, औलाद के लिए, बीवी के लिए, कारोबार के लिए, दुनिया के लिए, आखिरत के लिए, कब्र के लिए, जिस जिस मरहल मुआशरे के लिए, मामलात के लिए, अकायद के लिए, इबादात के लिए, कोई पहलू ऐसा नहीं है जो अल्लाह ने कुरान में बयान न किया हो। तो जब तक हमें इल्म नहीं होगा तो उस पर अमल की कोई सबील नहीं है। पहली सीढ़ी पे कदम रखोगे तो ऊपर जाओगे, पहली सीढ़ी इल्म है। इसीलिए सलाम हो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आपने अपनी उम्मत को तरगीब और शौक दिलाने के लिए क्या फरमाया? जो दीन का एक बाब सीख ले, एक मसला सीख ले, आपने फरमाया उसको 1000 रकातों से ज्यादा सवाब मिलेगा। काहे पे? खाली सीखने पर मिलेगा, अमल तो किया नहीं, क्या फायदा ऐसे का? नहीं अमल किया अल्लाह के नबी ने,
کیا فرما دیا جو لوگوں کے ذہن خراب ہوتے جس سے اور شیطان جس سے دھوکہ دیتا، آپ نے وہ دروازہ بند کر دیا، آپ نے خود فرما دیا اگرچہ اس کا اس پر عمل نہ ہو پھر بھی اللہ کتنا ثواب دے گا؟ 1000 رکعتوں کے برابر۔ مطلب کیا ہے؟ عمل نہ کرو، مطلب سیکھ تو لو، اور جب سیکھ لوگے تو پھر عمل کی توفیق بھی ہوگی۔ جب دعا، ایک بزرگ کہتے ہیں دعا مانگا کرو، اگر دعا مانگنے کی توفیق مل گئی اس کا مطلب اللہ تمہاری مراد کو بھی پوری کرے گا۔ دروازہ اگر تم کھٹکھٹاؤ گے تو دروازہ کھلے گا۔ علم اگر حاصل کرو گے تو جس اللہ تعالیٰ نے علم کی نعمت دی ہے وہ اللہ عمل کی بھی نعمت عطا فرما دے گا، اور اگر علم نہیں ہے تو پھر زندگی گزر جائے گی اور سمجھتے رہیں گے ہم سب سے متقی، ہم سب سے پرہیزگار، ہم اللہ کے بڑے مقبول محبوب بندے ہیں، ہم سے اچھا کوئی کام کرنے والا نہیں، سب سے اچھا کام ہم کر رہے ہیں۔ مگر جاہل رہا، عمل کیا نہیں، اللہ کے دربار میں اسی پہنچ جائے گا، اس لیے کہ علم ہی نہیں حاصل کیا اس نے۔ اللہ ہم سب کی غفلتوں کو معاف فرمائے۔ علم کیسے حاصل کیا جائے؟ مدرسے میں نام لکھوایا جائے، یہ تو ہر آدمی کے بس میں نہیں ہے۔ یہ کیا ہے؟ یہ درس قرآن کیا ہے؟ یہ قرآن کا علم ہے۔ اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا ہے؟ جس مالک نے زندگی دی ہے اور سب کچھ دیا ہے، کیا ہوا؟ جس مالک نے زندگی دی ہے سب کچھ دیا ہے، یہ اسی کا کلام ہے۔ اگر ہم نے اس کے لیے ہفتے میں 1 گھنٹہ بھی نہیں نکالا تو بتائیے ہم قدردان ہیں یا ناقدرے ہیں؟ کیا ہے؟ جس نے آنکھیں دی ہیں ان آنکھوں سے دنیا بھر کی چیزیں دیکھو، اللہ کا کلام ہی نہ دیکھو۔ جس نے زبان دی ہے ہر چیز بولتے رہو، اللہ کا کلام ہی نہ پڑھو، یہ ناقدری ہے، خدا کی قسم ناقدری۔ زندگی کا وہ دن بڑا بے برکت ہے جس جو ایسے گزر جائے جس میں آدمی نے قرآن نہ پڑھا ہو، قرآن کو نہ دیکھا ہو۔ حدیث میں آتا ہے قیامت کا ایک نام ہے یوم الحسرت، افسوس کا دن۔ کاہے پہ افسوس ہوگا؟ ہر ایسی محفل، ہر ایسی مجلس، ہر ایسی بیٹھک جہاں ہم بیٹھے اور وہاں اللہ کا ذکر ایک مرتبہ بھی نہیں ہوا، قیامت کے دن وہ محفل ظلمت اور تاریکی اور اندھیرا ہوگا۔ اس لیے اس مبارک میں ہفتے میں 1 مرتبہ کم سے کم، اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے اور اللہ سن کر سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو قرآن پاک کی سورت کا نام ہے سورۃ التین۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورت کو پڑھا اور وہ بڑے خوش نصیب لوگ تھے جنہوں نے اس سورت کو سنا اور اللہ کے نبی کی زبان سے سنا، جنہوں نے سنا اور اللہ کے نبی کی زبان سے سنا، یہ شرف بڑے پیر صاحب کو نہیں، جنید بغدادی کو نہیں، بایزید بستامی کو نہیں، یہ شرف ابو بکر و عمر و عثمان و علی صحابہ کو حاصل ہوا کہ انہوں نے قرآن پڑھا بھی، سیکھا بھی اور سنا بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے۔ اور کیسی تھی آپ کی آواز اور کیسا تھا آپ کے پڑھنے کا انداز؟ آج نبی کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلام ایسے ہیں، اگر وہ قرآن پڑھ دیں تو دل کی گہرائیوں میں اتر جائے۔ بددین لوگ، کمیونسٹ اور دہریے لوگ، ان کے دل کے اوپر بھی اگر کوئی اثر کرنے والی چیز ہے تو وہ کیا ہے؟ وہ اللہ کا کلام۔ قاری عبد الباسط صاحب مصر کے تھے، بہت بڑے قاری، بہت بڑے قاری۔ دارالعلوم دیوبند کے 7 سالہ اجلاس میں وہ آئے، اتنا بڑے مجمع میں انہوں نے کبھی قرآن نہ پڑھا ہوگا،
उन्होंने पूरी सूरह यासीन और पूरी सूरह रहमान पढ़ी, जबरदस्त। कारी वदूद भाई साहब रहमतुल्लाह अलैह लखनऊ में थे, एक जगह जलसे में गए और आवाज भी बड़ी जबरदस्त थी और कारी भी बड़े जबरदस्त थे, बुजुर्ग भी थे, अल्लाह वाले भी थे। तो उन्होंने पढ़ना शुरू किया जो कुरान तकरीर से पहले, तो एक गैर मुस्लिम आदमी सर के ऊपर बोझ लदा हुआ उसके, कहीं वो जा रहा था, वो आवाज की कशिश उसको खींचते हुए ले आई और जलसेगाह के करीब उसने वो बोझ जमीन पर डाल दिया और उस पर बैठकर सुनता रहा। और जब वो मुकम्मल हो गई उनकी तिलावत, तब उसने वो बोझ सर पर रखा और चला गया। ये अल्लाह के नबी के गुलामों के गुलामों के गुलामों के गुलामों की आवाज जो कुरान पढ़ने में है, उसका ये हाल है, इतनी कशिश। तो कारी साहब ने फरमाया, कारी अब्दुल बासी साहब ने, मैंने कुरान का मौजदा देखा। मैं पाकिस्तान के एक वजीर के साथ रशिया गया और वहां की हुकूमत बदमजहब, कम्युनिस्ट, दहरीय, मुलहिद, खुदा के मुनकिर, मजहब के बेजार। तो वजीर ने कहा, ये हमारे साथ जो आए हैं ये कुछ सुनाते हैं, आप लोग सुनेंगे? तो उन्होंने कहा बिल्कुल सुनेंगे। कारी साहब ने कहा, मैंने जब कुरान पढ़ा उन लोगों के सामने जो कुरान के दुश्मन थे, इस्लाम के दुश्मन थे, दीन से कोई ताल्लुक नहीं था, उनमें से कोई ऐसा नहीं था जिसकी आंखों से आंसू न बह रहे, जितना जबरदस्त ईमान उतना कुरान की तिलावत में असर। एक तो अल्लाह के कलाम का असर, दूसरे ईमान वाली आवाज का असर, फिर यही वो कुरान था जिसको हजरत जाफर तैयार ने कहां पढ़ा था, नज्जाशी बादशाह के दरबार में, जो ईसाई था, कुरान पढ़ा, कुरान की सूरत पढ़ी, सूरह मरियम, ईसाई था ना, उससे कहा गया था ये ईसा अलैहि सलाम को नहीं मानते हैं, तुम खुदा का बेटा कहते हो, ये बेटा नहीं कहते हैं। तो उन्होंने अपना अकीदा बताया, मेरा अकीदा ईसा अलैहि सलाम के बारे में क्या है, सूरह मरियम पढ़ी, सूरह मरियम और फिर हजरत जाफर तैयार की आवाज से। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया था, अशबात खल्की व खुल्की, जाफर तुम हमारे अखलाक में भी हमसे मिलते जुलते हो और सूरत और शक्ल में भी हमसे मिलते जुलते हो, हजरत अली के बड़े भाई, हुजूर पाक सल्लम के चचाजात भाई हजरत जाफर। जब उन्होंने पढ़ा कुरान नज्जाशी के दरबार में, तो खुद बादशाह और उसके सारे के सारे वज़रा और जितने पोप और पादरी थे वो सब आंखों पे कंट्रोल उन्होंने खो दिया, सब रोने लगे। और बादशाह ने जमीन से तिनका उठाया और कहा, कुरान में जितना बताया गया ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में, इतना ज्यादा भी कुरान से इतना ज्यादा भी ईसा अलैहिस्सलाम नहीं थे, इतना बताया बिल्कुल सही मकाम बताया गया। यही कुरान जाफर ने पढ़ा और इसी कुरान को हजरत सिद्दीक अकबर ने पढ़ा, तो कितना जबरदस्त असर हुआ, अल्लाह अकबर। जब वो पढ़ते थे, उन्होंने मस्जिद बनाई थी, सबसे पहले मस्जिद सिद्दीक अकबर ने बनाई, कहां बनाई, अपने घर के दरवाजे पे, मीनारे नहीं बनाए, स्लेब नहीं डाली, गुंबद नहीं डाला, चबूतरा है उस पर बैठ के कुरान पढ़ते, कुरान और सिद्दीक अकबर की जबान से। तमाम ईमान वालों में सबसे मजबूत तरीन ईमान अबू बकर सिद्दीक का, सबसे निराला ईमान। जाहिर है कुरान पढ़ा जाए और फिर अबू बकर पढ़े, वकान वजुलन बक्का, और जब वो कुरान पढ़ते थे तो आंखों पे कंट्रोल नहीं रहता था, आवाज पे भी असर होता था, आंखों पे भी असर होता था। तो मक्के के जो मुशरिक, जो इस्लाम के दुश्मन थे, उनकी बीवियां, उनके बच्चे सब इकट्ठा हो जाते और कुरान सुनने लगते।
مکے کے مشرکین نے کہا یہ تو ناقابل برداشت ہے، ہمارے گھر میں اسلام داخل ہو جائے گا ابو بکر کے قرآن پڑھنے سے، نہیں پڑھنے دیں گے تمہیں قرآن. صدیق اکبر نے کہا قرآن جہاں نہ پڑھنے پہ پابندی ہو، جہاں قرآن پڑھنے پر، وہاں رہ کے کیا کریں گے؟ قرآن کے بغیر زندہ کیسے رہیں گے؟ اجازت لی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، حضور اجازت دیجئے ہم وہاں چلے جائیں جہاں قرآن پڑھنے پہ پابندی نہ ہو. آپ نے کہا بھائی جاؤ، مگر وہ تو کچھ اور چاہتے تھے اور اللہ کچھ اور چاہتا تھا. صدیق اکبر مکے سے نکلے، ابھی زیادہ دور نہیں پہنچے، ادھر سے کافروں کا سردار آ رہا تھا، اس کا نام تھا ابن الدغنا. لوگ غلط پڑھتے ہیں، دغنا اور دغنا اور پتہ نہیں کیا کیا. امام اہل سنت رحمۃ اللہ علیہ کی خصوصیت یہ ہے جب وہ کوئی کتاب لکھتے تھے، بہت سی کتابیں لکھی، تو اس میں کوئی لفظ اگر آتا تھا تو اس لفظ کے بارے میں لکھتے تھے اس کو اس طرح پڑھا جائے، کہاں پہ زیر کہاں پہ زبر. لکھا ابن الدغنا. اس نے کہا ابو بکر کہاں جا رہے ہو تم؟ کہنے لگے اب کہیں اور جائیں گے جہاں قرآن پڑھنے پہ پابندی نہ ہو، یہاں لوگ مجھے قرآن پڑھنے سے روک رہے ہیں. تو اس نے کہا ابو بکر تم جیسا آدمی مکے سے نہ نکل سکتا ہے نہ نکالا جا سکتا ہے، اتنے قیمتی آدمی ہو تم، مکے سے چلے جاؤ گے، نہ تم خود جاؤ گے نہ تمہیں نکالا جا، تم نکالے جانے کے لائق نہیں ہو، چلو میرے ساتھ. وہ واپس آیا، اس نے اعلان کیا لوگوں میں نے ابو بکر صدیق کو امان دی اور کوئی آدمی ان کو چھیڑے نہیں. آگے پھر قرآن پڑھنا شروع کیا. پھر ان مشرکین نے آ کر کے کہا ابن الدغنا سے میاں اسی لیے تو ہم نے منع کیا تھا، دیکھیے ہماری بیویاں ہمارے بچے سے متاثر ہو رہے. تو ابن الدغنا نے کہا بھائی دیکھو قرآن مت پڑھو تم، اسی لیے ہم آپ کو لے کے آئے تھے. تو کہنے سنو تمہاری امان اور حفاظت کی ضرورت مجھے نہیں، ہم تو اللہ کی امان میں. اللہ کے نبی نے کیا فرمایا ابو بکر اب تم کہیں نہ جاؤ، اب تم کہیں نہ جاؤ، تم ہمارے ساتھ چلنا. سب ہجرت کر رہے ہیں مگر صدیق اکبر روکے جا رہے، تم کہیں نہ جاؤ ساتھ پہ چلنا. ہجرت کا واقعہ کیسا عظیم واقعہ ہے. تو صدیق اکبر جب پڑھے تو اتنا زبردست اثر ہے. سوچئے یہی قرآن جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہوں گے کتنا مزہ آتا ہو، کتنی اچھی آواز. نبی کی آواز سے اچھی آواز کسی کی نہیں ہوتی، اور نبی کے چہرے سے اچھا کسی کا چہرہ بھی نہیں ہوتا. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب قرآن پڑھتے ہوں کتنا زبردست اثر ہوتا ہوگا. اور یہ قرآن جی تو سب کا چاہتا مگر یہ نصیب سب کا نہیں تھا، صحابہ کا نصیب تھا. انہوں نے قرآن منبر پہ بھی سنا، انہوں نے قرآن مجلسوں میں سنا، انہوں نے قرآن نبی سے نمازوں میں سنا. ان میں سے ایک صحابی ہیں، ان کا نام ہے حضرت برا ابن العازب. برا ابن العازب رضی اللہ عنہ فرماتے کہ ایک سفر میں میں تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، آپ نے جو نماز پڑھائی تو اس میں پہلی رکعت میں آپ نے جو سورت پڑھی وہ یہ سورت تھی. کون سی؟ جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت. وہ تین وزور، ایک رکعت میں آپ نے اس کو پڑھا، کہتے ہیں مغرب کی نماز تھی. دوسرا قول یہ ہے، ایک جگہ کہتے ہیں عشاء کی نماز میں سنا، ایک صحابی کہتے ہیں فجر میں میں نے سنا. سورت یہی تھی. فرماتے ہیں ما سمعت صوتا احسن منہ، میں نے آپ سے اچھی آواز کسی کی نہیں سنی. ولا قراءتا، اور آپ سے اچھی قراءت کسی کی نہیں سنی. کیا منظر ہو. تو اس سے یہ پتا چلا انہوں نے قرآن نبی سے سنا، نماز میں سنا، اور کون سی سورت سنی؟ سورہ والتین سنی. کہاں سنی؟ سفر میں سنی. کون سی نماز میں سنی؟ مغرب میں. معلوم مغرب میں بھی اس کو پڑھا،
जा सकता है। एक मरतबा सुनी उन्होंने, ये नहीं कि रोजाना आप यही पढ़ते हो मगरिब में। इन्हें मगरिब में जो सूरतें पढ़ी जाएं वो कहां से कहां तक है। सूरह ज़िलज़ाल, इज़ाज़ुल ज़िलज़ाल और ज़िलज़ालहा से लेकर के वन्नास तक, ये मगरिब में पढ़ना चाहिए, सुन्नत है। ज्यादातर कभी कभी इसके खिलाफ भी करना चाहिए। क्यों? अगर इसके खिलाफ नहीं किया जाएगा तो लोग क्या समझेंगे, इसके अलावा कोई सूरत पढ़ना सही नहीं है मगरिब में। और अगर कहीं किसी जगह गए और इमाम ने कहीं दूसरी सूरत पढ़ दी तो फौरन क्या करेंगे, एतराज़ करेंगे, मियाँ आप ये पढ़ो। एक साहब ने एतराज़ किया, इमाम साहब ने पढ़ दी कौन सी सूरत, सूरह लहब, तब्बत यदा भी लहब। तो इमाम साहब से कहने लगे, आपने नमाज में ये सूरत क्यों पढ़ी? भाई कुरान है, हमने पढ़ी। कहले इसमें हुजूर के चचा की बुराई है, यानी अबू लहब की बुराई है। कहने लगे अबू लहब की बुराई है, वो तो अल्लाह ने बुराई की है। कहले अल्लाह ने की तो क्या आप भी करेंगे? आप भी करें। तो इसलिए कभी कभी दूसरी भी सूरत पढ़ देना चाहिए ताकि आदमी यह ना समझे कि यही सूरत पढ़ी जाएगी, इसके अलावा नहीं पढ़ी जाएगी। शरीयत कितनी हसीन है, कितनी खूबसूरत है, यह सब पढ़ने से नहीं होगा, बुजुर्गों को, दीनदारों को, उलमा को देखने से, उनकी सोहबत से होता है। सहाबा ने दीन किताबों से नहीं सीखा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने दीन सीखा। इसलिए उनसे बड़ा दीनदार और दीन की समझ रखने वाला कोई नहीं था। वो इसीलिए क्या कहा, सुन्नत क्या है, जिस काम को नबी ने बार बार किया वो सुन्नत है। किस काम को आपने बार बार किया ये सिर्फ कौन बता सकता है? सहाबा बता सकते हैं। इसलिए जो काम सहाबी कर रहे हैं इसका मतलब ये है, यही सुन्नत है। इसका मतलब ये है, यही सुन्नत है। इन्होंने बार बार हुजूर को यही करते हुए देखा है, इसलिए इसी तरह कर रहे हैं। नबी की सुन्नत को पहचाना जाएगा सहाबा के अमल से। सहाबा यही कर रहे थे, अल्लाह के नबी ने उनको ये सब सिखाया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज के बाद और असर की नमाज के बाद सलाम फेर कर बैठ जाते थे मुंह करके मुक्तदियों की तरफ। आज भी होता है? नहीं होता। और अगर कभी ना हो, कोई इमाम साहब ना करें, तो देखिए फिर मुक्तदी लोग क्या कहेंगे, देखिए मियां बैठे भी नहीं है तो क्यों समझेंगे। इन्होंने कहा हमेशा तो ये होता है, हमेशा होता है ये, इन्होंने नहीं किया, फौरन एतराज करें। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा मुक्तदियों की तरफ मुंह करके नहीं बैठे, दाई तरफ कभी, बाई तरफ कभी, मुक्तदियों की तरफ। ये आपने अपनी समतें और चेहरे बामुख्तलिफ सिमतों की तरफ तब्दील क्यों किए? सहाबा उम्मत को दीन सिखाएंगे, ये बताएंगे कि एक ही तरफ मुंह करके बैठना सुन्नत नहीं है, इसको कोई जरूरी न समझ ले। कभी उत्तर की तरफ, कभी दक्षिण की तरफ, कभी कभी किधर, उत्तर ही की तरफ। वो तो गया उत्तर, कभी दाई तरफ, कभी बाई तरफ, कभी मुक्तदियों की तरफ। ये फजर में और असर में क्यों होता है ऐसा? इमाम साहब जोहर में, मगरिब में, ईशा में नहीं बैठते? बैठते हैं इमाम साहब, बैठते हैं ईशा में? नहीं बैठते। कहाँ हैं बैठते हैं? बैठते हैं ईशा बाद कहाँ? उस मस्जिद में बैठते। किसी मस्जिद में कोई इमाम नहीं बैठता। मगरिब, ईशा, फजर,
سب میں انہوں نے دعا مانگی اور ختم قصہ. لیکن فجر میں اور عصر میں معمول ہے تھوڑی دیر بیٹھتے. کیوں؟ تسبیح پڑھی جاتی 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر. تسبیح پڑھتے امام بھی پڑھتا، مقتدی بھی پڑھتے، ضروری نہیں ہے، سنت ہے. اور ان نمازوں کے بعد کوئی سنت نفل نہیں ہے. کون کون نمازوں کے بعد؟ فجر کے بعد اور عصر کے بعد. اس لیے انہی کے بعد تسبیح بھی ہے. اب اگر رخ امام نہ بدلے، مقتدی خالی پڑھ لے، مقتدیوں کا رخ تو قبلے کی طرف ہے، ایک مقتدی تو ہے ہی نہیں، ہزاروں مقتدی، امام اکیلا بیچارہ. اگر امام صاحب اپنا رخ نہ بدلیں تو پیچھے سے آنے والا آدمی جو نماز میں شامل ہونے کے لیے آ رہا ہے، اس کو ایسا لگے گا کہ امام صاحب اتحیات پڑھنے لگتا، ابھی جماعت ختم نہیں ہوئی. کیوں؟ قبلے کی طرف امام کا بھی رخ ہے اور قبلے کی طرف مقتدیوں کا بھی رخ ہے، اس کا مطلب ابھی سلام پھرا نہیں ہے، وہ آ کے بیچارہ نیت باندھ کے بیٹھ جائے، حالانکہ نماز مکمل ہو چکی. اس لیے امام صاحب اپنی رخ، اپنی حیات بدل لیں، لیکن ایک ہی طرف نہ بدلیں، کہ اگر ایک ہی طرف بدلیں گے تو کیا ہوگا، لوگ یہ سمجھیں گے اسی طرف منہ کرنا ضروری ہے. اگر کوئی دوسری طرف کبھی منہ پھیر کے بیٹھے گا تو فوراً لقمہ دے دیں گے، لقمہ دینے میں لوگ بہت ماہر. ایک صاحب مسئلہ آج پوچھ رہے تھے، کل دو رکعت کے بعد امام صاحب جو تھے بیٹھے نہیں، بیچارے کھڑے ہو گئے، بھول گئے. کل جب وہ کھڑے ہو گئے سیدھے تو لوگوں نے لقمہ دیا، اور اتنا لقمہ دیا عاجز کر دیا امام کو، عاجز کر دیا، چیخنے لگے. بالآخر امام بیچارہ بیٹھ گیا، اور پھر اس نے تحیات پڑھا، اور پھر اس کے بعد اس نے کھڑے ہو کر کے نماز پوری کی، آخر میں سجدے سو کیا، نماز ہو گئی. مولانا ہم نے کہا نماز تو ہو گئی، مگر امام کو پریشان نہیں کرنا چاہیے تھا. تو امام صاحب کھڑے ہو گئے تو پھر اب بیٹھنے کے لیے اصرار مت کرو. اس لیے وہ سب ناواقف ہیں، مسئلہ جانتے نہیں ہیں. اگر کوئی مسئلہ ان کو تھوڑا سا معلوم بھی ہو گیا تو پھر اس کا اظہار بھی ضروری ہے. وہ مسئلہ مشہور ہے کہیں سے، چوہا جو ہے وہ کسی پنساری کی دکان سے ہلدی کی ایک گانٹھ لے آیا، اور سمجھنے لگا میں بھی پنساری بن گیا. یہ ہوتا ہے، ذرا سی پی کے بہک جاتے، ذرا سا مسئلہ معلوم ہوگا. اب اس کے بعد پھر دیکھیے ہر جگہ فوراً لقمہ دینا. تو غرضے کی حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا کیا، مغرب کی نماز میں پڑھی یہ سورت. کون سی پڑھی تو جاتی، کون سی؟ سورہ زلزال سے لے کے والناس تک. مگر کبھی آپ نے مغرب میں بھی پڑھ کے بتا دیا، مغرب میں بھی پڑھ لینا ناجائز نہیں ہے، کبھی ایسا بھی کرنا چاہیے. سنت کی تعریف کیا ہے پتہ ہے؟ اللہ جزائے خیر دے علماء کو، انہوں نے سنت کی تعریف کیا کی پتہ ہے؟ ما واظب علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما ترکہ احیانا، ایسا کام جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لگاتار کیا ہو، ہمیشہ کیا ہو، مسلسل کیا ہو، لیکن کبھی کبھی چھوڑا بھی ہو، کبھی کبھی چھوڑ بھی دیا ہو، جب ہی سنت ہے، سنت موقعہ. اگر کبھی نہیں چھوڑا پھر تو وہ واجب ہے. تو یہ کبھی کبھی جو چھوڑا ہے، کہے کے لیے چھوڑا، اسی لیے کہیں امت غلط فہمی میں مبتلا نہ ہو جائے. اب ایک غلط فہمی دیکھیے، لوگ نفل نماز جب پڑھتے ہیں تو کھڑے ہو کے نہیں پڑھتے، زیادہ تر لوگ کیسے پڑھتے ہیں؟ بیٹھ کے. نفل نماز میں کھڑا ہونا فرض نہیں ہے، فرض میں
खड़ा होना फर्ज है, अगर खड़े होने की ताकत है तो खड़े हुए बगैर अगर नमाज पढ़ेगा नमाज नहीं होगी। बहुत सारे लोग जब सफर करते हैं तो ट्रेन पर बाकायदा बैठ के नमाज पढ़ते हैं, हालांकि वो खड़े हो सकते हैं। इस तरह अगर वो नमाज पढ़ेंगे नमाज नहीं हो। कयाम फर्ज है, हां नफिल नमाज में खड़ा हो सकता है फिर भी अगर बैठ के पढ़ता है तो नफिल नमाज हो जाएगी, लेकिन सवाब घट जाएगा। भाई मेहनत कम किया आपने तो तनख्वाह भी आपकी कम होना चाहिए। खड़े होकर पढ़ने वाले का सवाब ज्यादा है और बैठकर पढ़ने वाले का सवाब आधा है। जवान आदमी भी पढ़ सकता है बैठ करके, मगर लोगों ने दीन कैसे सीखा, लोगों को देख देख के। उन्होंने देखा हमारे अब्बा जब ये नफिल पढ़ते थे वो बैठ के, और दादा भी ऐसे ही, और मस्जिद में बहुत सारे लोग बैठ ही के पढ़ते। इसलिए उस गरीब ने यह समझा नफिल बैठ ही के पढ़ी जाती है, हालांकि वो पढ़ सकता है और उसको मसला मालूम नहीं है गरीब को, इसलिए ऐसा कर रहा है। इसलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते बरा इब्ने आज़िब रज़ी अल्लाह अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी, और सफर की हालत थी, और सफर में आपने क्या किया, मगरिब में सूरह वतीन पढ़ी। दूसरी कौल क्या है, ईशा में वतीन पढ़ी आपने। ईशा में क्या है, ईशा में औसात मुफस्सल, औसात मुफस्सल का मतलब वत्तारिक, सूरह वत्तारिक से लेकर के लम यकुनिल लदीना कफरू तक, ये असर में भी हो और ईशा में भी हो। मगर ज्यादातर मस्जिदों में ईशा में तो अमल होता है, इसके ऊपर क्यों, ईशा में जोर से बुलंद आवाज से किरात की जाती है, सारे मुक्तदी सुन रहे इमाम साहब ने कौन सी सूरत पढ़ी, लेकिन असर में ज्यादातर इमाम लोग, यहाँ के इमाम की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, देखिए साहब आप इमाम साहब को देख रहे हैं, ज्यादातर इमाम साहब क्या करते हैं कि असर की नमाज में मुक्तदी तो सुन नहीं रहे हैं, इन्हें कौन पढ़े इतनी लंबी सूरत, को लुगल्ला पढ़ लो अलंतर कहे पढ़ लो। ज्यादातर असर की नमाज छोटी और ईशा की नमाज, अरे होती नहीं होती बताइए, हर मस्जिद में बड़ी होती। ईशा बड़ी क्यों है, चार ही रकात तो उसमें भी है और चार रकात असर में भी है, और चारों में क्या, पहली दो रकात में किरत उसमें भी है, इसमें भी पहली दो रकात में किरत है, और जो मिकदार सुन्नत है किसमें, ईशा में, वही सुन्नत है किसमें, असर की नमाज में। लेकिन ये इमाम हैं, ये मुक्तदा हैं, मुक्तदी तो बेचारा इनके ताबे है, जैसे इमाम साहब पढ़वा दें, ड्राइवर वो है, अब जैसी गाड़ी चलाएं वो तेज चलाएं, आहिस्ता आहिस्ता चलाएं, चाहे जितनी देर में पहुंचाएं, वो तो ताबे है। लेकिन नमाज ये क्या किरात कैसी हो रही है, आदत बना लेना। इसी तरह पता चला घड़ी में, अगर आप देखें, मैंने तो इस पे गौर किया है कि असर की नमाज 5 मिनट में, सिर्फ 5 मिनट, 5 मिनट, और वही इमाम साहब जब नमाज पढ़ाते हैं ईशा की तो 10 मिनट, ये बढ़े कैसे। इसलिए वहां आप सुना रहे थे अल्लाह को किसमें, असर में, और यहां सुना रहे हैं आप मुक्तदियों को। जब ऐसा मामला होगा तो फिर सोचिए कैसी होगी नमाज, कैसी होगी नमाज। असर में भी खुदा सुन रहा है, मगरिब में भी सुन रहा है, सुन्नत के मुताबिक। और बाद जगह तो इमाम आजिज करता है मुक्तदियों को, और बाद जगह मुक्तदी इमाम को आजिज करते, दोनों तरफ से है मामला। कहीं इमाम साहब आज तो फजर में गजब कर दिया आपने, हाँ बताइए इतनी लंबी सूरत पड़ी जाती, बड़े बूढ़े लोग भी हैं भाई, रियायत करिए कुछ। वो तवील किरात का मतलब क्या है, यानी सूरे हुजरात से सूरे बुरूज तक की सूरतें हैं ये, फजर में पढ़ना चाहिए लंबी किरात। अब फजर सूरे हुजरात 26वां पारा और वह समाई रादुल बुरूज 30वां पारा, इनमें सूरतें बड़ी भी हैं और दरमियानी भी हैं और छोटी भी हैं। एक तरफ तो वहां से वहां तक पढ़ो, अब अजीब गरीब चीज है,
बाद जगह ऐसा होता है कि इमाम की किरत को सुनने के लिए लोग दूसरी मस्जिदों से वहीं आते हैं, इतना मज़ा आता है। तो सुनने ही आए हैं, जब सुनने आए हैं तो क्या करो, फिर लंबी पढ़ लो, सुन्नत के अंदर ही रहो मगर लंबी वाली पढ़ो, सूरह रहमान पढ़ो, सूरह वाकया पढ़ो। और मैंने इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह अलैह वाली जो मस्जिद है, मैंने सुना है फजर के अंदर इसमें सूरह रहमान भी सुनी, वाकया भी सुनी, सूरह दहर भी सुनी, क्या है। और अगर मुक्तदी लोग बेचारे कमजोर, लेकिन फिर भी उसमें इमाम मुक्तदियों की रियायत करें, ये भी तो रियायत है, ये बेचारे कहां कहां से सुनने आए, ये भी देखें कि ये कमजोर हैं, इनमें बूढ़े भी हैं, इनमें ज़ईब भी हैं। अब ये नहीं कि साहब हमें तो किरत करना है, फिर अब ये इनका मसला है, ये बूढ़े तो हम क्या करें, हम थोड़ी ना बूढ़े हैं। इसलिए उन्होंने बड़ी लंबी सूरत पढ़ी, आजिज हो गए मुक्तदी। ये भी नहीं, कैसी मुबारक तालीम है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आपने फरमाया मन अम्म कौमन फलयुखफ्फिफ सलातहू, जब आदमी किसी कौम की इमामत करे, अकेले पढ़ने की बात नहीं है, जब इमाम बने तो उसको चाहिए वो हल्की नमाज पढ़ाए। हल्की का ये मतलब नहीं है कुल वल्ला कुरान शरीफ पढ़ दे, सुन्नत के मुताबिक पढ़े, लेकिन जो मसनून किरात है उसमें भी कई तरह की सूरतें हैं, बड़ी भी हैं, दरमियानी भी हैं, मुख्तसर भी हैं, जैसे हालात हों उसके मुताबिक किरात करना चाहिए। अब हल्की किरात करे तो पहले ज़माने में जब उर्दू लिखी जाती थी तो ये छोटी या जो है कभी कभी बड़ी या की तरह लिखी जाती थी, पुराने ज़माने की जो किताबें हैं छोटी या और बड़ी या, तो ये हदीस लिखी थी उसका तर्जमा था, और तर्जमे में क्या था, हल्की में छोटी या नहीं बड़ी या लिखी हुई थी। तो एक साहब ने क्या किया, हदीस पे अमल करने के लिए, वो अहले हदीस कि हम किसी के नहीं सुनेंगे, हम तो डायरेक्ट हदीस देखेंगे और हदीस ही पर अमल करेंगे, मौलवियों से क्या मतलब है। बुखारी मौजूद, मुस्लिम का तर्जुमा मौजूद, अबू दाऊद शरीफ का तर्जुमा मौजूद, कोई ज़रूरत किसी मौलवी की नहीं है, इसी में देखो अमल करो, कुरान के बाद सबसे आला दर्जे की किताब। अब वो साहब उन्होंने पढ़ ली हदीस, कहें ठीक है जैसा आप करें वैसे ही करेगा भाई। उन्होंने यही हदीस पढ़ी, जब इमामत करे तो हल्की नमाज पढ़े। अब उसमें या लिखी हुई थी लंबी वाली बड़ी वाली, तो इमाम साहब जब इमामत कर अपनी नमाज पढ़ते तो ठीक ठाक रहते थे, लेकिन जब इमामत के लिए मुसल्ले पे खड़े होते थे तो खूब हिलते थे दाईं तरफ बाईं तरफ। तो उन्होंने कहा हजरत ये क्या बात है, जब आप अपनी नमाज पढ़ते हैं तो बिल्कुल एकदम से आप सीधे खड़े रहते हैं, कोई हरकत नहीं होती है, और जब इमामत करते हैं तो आप बहुत हिलते हैं। कहले चुप रहो, हदीस पे अमल करते हैं। कहले जरा मुझे भी हदीस दिखाओ। तो उन्होंने जब हदीस देखी तो उसमें क्या लिखा था, जब आदमी इमाम मत करे तो हल्की नमाज पढ़ाए, तो उन्होंने हल्की को क्या पढ़ा, हिल के नमाज पढ़े, तो वो हिल के नमाज पढ़ा। क्या होगा जब आदमी खुद किताबों से अपना इलाज करेगा, न मरीज रहेगा न मर्ज रहेगा, इसीलिए तो उलमा है। तो और देखी कुरान करीम की ये सूरत पाक सूरह तीन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिलावत फरमाई मगरिब में भी और ईशा में भी, और एक मरतबा फजर में भी आपने पढ़ी, हालांकि आठ आयते हैं फजर की नमाज के बारे में। कुरान के अंदर क्या कहा, वह कुरान अल फजर कान मशहूदा, और फजर के कुरान में हाजिरी होती है। अकीमिस सलात लिज़ुलू की शम्स इला गसकिल लैल, नमाज कायम करो जब सूरज ढल जाए, कब तक, रात तक नमाज पढ़ते रहो। सूरज ढलने के बाद से नमाजें शुरू हो गई, कौन कौन, जोहर असर मगरिब ईशा, एक बची, उसका जिक्र कहाँ है, वह कुरान अल फजर, और फजर का कुरान इसको भी कायम करो। फजर की नमाज को कुरान में क्या कहा गया, कुरान अल फजर, फजर का कुरान, फजर की नमाज नहीं कहा, फजर का कुरान। ये फजर का कुरान बता रहा है, फजर की नमाज में कुरान की किरात
आम नमाजों की नमाजों के मुकाबले में लंबी होना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या पढ़ा? आप पढ़ते थे लंबी लंबी सूरतें। हजरत फारूक आजम क्या पढ़ते हैं पता है? सूरह यूसुफ। फजर की नमाज सूरह यूसुफ, सूरह नहल। फारूक आजम पढ़ते थे, सारे नमाजी भी आ जाते थे, किसी की रकात भी नहीं छूटती थी और लोगों को याद भी हो जाया करती थी। ये सब तरीके हैं, अंदाज हैं अदा करने के। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह भी पढ़ते थे। और कभी आपने क्या किया, फजर में सूरह तीन भी पढ़ी? क्यों पढ़ी? सफर में है और सफर आगे जाना है, वक्त मुख्तसर है, वक्त खत्म होने वाला है, इसलिए इसका तकाजा यह है कि यहां पर मुख्तसर सी सूरत पढ़ ली जाए, नमाज हो जाएगी। एक मरतबा हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और उनके शागिर्द दोनों सफर में जा रहे थे, इमाम आजम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और उनके शागिर्द हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह। तो जब नमाज का वक्त हुआ तो इमाम साहब, तो इमाम है तमाम इमामों के इमाम, इमाम आजम सबसे बड़े इमाम, और बड़े बड़े लोग उनके शागिर्द, बड़े बड़े उलमा उनके शागिर्द, मगर नमाज में उन्होंने इमामत के लिए अपने शागिर्द इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह को आगे बढ़ा दिया। जब इमाम यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह को आगे बढ़ाया और नमाज कौन सी थी? फजर की। कौन सी नमाज थी? फजर की। इमाम यूसुफ रहमतुल्लाह ने नमाज पढ़ाई और पहली रकात में पढ़ी कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और दूसरी में पढ़ी कुल औज़ु बिरब्बिन नास। इतनी छोटी सूरत ये तो मगरिब में पढ़ी जाती। इमाम साहब जो इमाम आजम है पीछे खड़े हुए हैं और शागिर्द नमाज पढ़ा रहा है और सफर का मौका है और उन्होंने सबसे छोटी छोटी सूरतें पढ़ दी दोनों रकातों में। तो जब नमाज खत्म हुई तो इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह मुस्कुराए और मुस्कुरा के डाटा वाटा नहीं, न सवाल किया, बल्कि मुस्कुरा करके उनको दाद दी और फरमाया सिरत याकूब गुना फकी। आज हमारे याकूब, उनका नाम याकूब था, आज हमारे याकूब जो हैं वाकई आलिम हो गए, इनकी समझ में आ गया कि हालात और मौके को देख करके काम करना चाहिए, लकीर का फकीर नहीं बनना चाहिए। यहां सफर का तकाजा यही था कि नमाज मुख्तसर पढ़ी जाए। तो यही है कौम क्या चीज है, कौमों की इमामत क्या है, इसको क्या जाने बेचारे दो रकात के इमाम। मसाइल को, हालात को देख करके उस तरीके के मामलात करना, ये क्या है? ये है अइम्मा की, उलमा की जिम्मेदारियां। जैसा मौको अब पता ये चला कि साहब सख्त धूप है और गर्मी बहुत तेज हो रही है और एसी लगा हुआ मगर दरवाजे बंद और लाइट चली गई, लाइट चली गई। अब इमाम साहब नमाज पढ़ा रहे हैं, अब उन्होंने शुरू कर रखी है कोई बहुत लंबी वाली सूरत और उनकी आदत है सात मरतबा सुभान रब्बी अलअज़ीम कहने की और सात मरतबा सुभान रब्बी अलआला कहने की। मुक्तदियों का जो भी हाल हो, बेहोश हो जाए, कोई गिर जाए, इस कदर उमस हो रही है, हालात को देखो, वक्त को देखो, वैसा मामला हो। धूप में मुक्तदी है और हो रहा खुतबा बड़ा लंबा वाला, ढाई घंटे वाला, और बेचारे चिलचिलाती धूप, हालात बारिश होने लगी एकदम से, तो क्या हो? इख्तिसार हो जाए। शरीयत बड़ी खूबसूरत, शरीयत बड़ी हसीन है, अगर वाकई शरीयत को जानकर शरीयत के मुताबिक अमल किया जाए। तो हजरत बरा इब्ने आज़िब रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि मैंने नमाज पढ़ी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तिदा में, एक मरतबा मगरिब में सूरह तीन पढ़ी आपने, एक मरतबा का जिक्र है ईशा में और एक मरतबा का जिक्र है फजर की नमाज में आपने पढ़ी। तो बाहर सूरत मुस्तकिल नहीं, एक मरतबा का जिक्र है, कभी कभी इसकी जरूरत हो तो हो जाए, लेकिन सुन्नत क्या है? मसनून किरात होना चाहिए।
تو بہر صورت قرآن کریم کی یہ صورت اس کا نام تین ہے، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، قسم ہے تین کی، تین کے معنی انجیر، انجیر کی قسم، والزیتون اور زیتون کی قسم، وطور سینین اور طور سینا کی قسم، وہذا البلد الامین اور اس امن والے شہر کی قسم، اللہ نے چار قسمیں کھائیں۔ اور قسم کھانا یہ کیا ہے؟ جب اس کی ضرورت ہو تو آدمی قسم کھائے، بلا ضرورت قسم کھانا اچھا نہیں ہے۔ قرآن نے کہا لا تجعلوا اللہ عرضۃ لأيمانکم، اللہ کے نام کو اپنی قسموں کا نشانہ مت بناؤ۔ نشانہ صحیح کرتے ہیں نا لوگ، غبارے پھوڑتے ہیں نشانہ صحیح کرنے کے لیے، تو غبارے کی کیا اہمیت، پھوڑ رہے پھٹافٹ، قسمیں کھا رہے بلا وجہ، نہ ضرورت ہے بلا وجہ، بلا وجہ مت کھاؤ۔ ولا تطع کل حلاف مہین، اور اے پیغمبر کہنا نہ مانیے اس شخص کا جو بہت قسمیں کھانے والا ہے، جو بہت قسمیں کھائے گا، کیوں کھاتا ہے آدمی قسم؟ اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے، اور ظاہر ہے جب بار بار وہ قسمیں کھا رہا ہے اس کا مطلب کہ وہ سمجھ رہا ہے سامنے والا مجھے جھوٹا سمجھ رہا ہے، جب ہی بار بار قسمیں کھا رہا ہے۔ تو قسم کی جب ضرورت ہو تو قسم کھائے آدمی، اور پھر اس میں بھی کس کی قسم کھائے؟ صرف اکیلے اللہ کی، اللہ کے علاوہ کوئی ایسا نہیں جس کی قسم کھائی جائے۔ اللہ کے آگے سجدہ کرنا جائز ہے، اللہ کے علاوہ کسی کے آگے سجدہ کرنا جائز نہیں۔ اللہ کے نام کی قسم کھانا جائز ہے، اللہ کے نام کے علاوہ کسی چیز کی قسم کھانا جائز نہیں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں روزی کی قسم کھا کے کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں اولاد کی قسم کھا رہے آپ کے سامنے ہم، بہت سے کہتے ہیں تمہارے سر کی قسم۔ یہ ساری قسمیں کیا ہیں؟ گناہ ہیں۔ آپ نے فرمایا لا تحلفوا آباءکم، اپنے باپ کی قسمیں مت کھاؤ۔ من حلف بغیر اللہ فقد اشرک، جس نے اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی قسم کھائی اس نے شرک کیا۔ اور اگر عادت پڑی ہوئی تھی خالی قسم، اب کیا کریں؟ کا اس کا کفارہ ہے پھر اللہ کا نام لا الہ الا اللہ پڑھو، تاکہ وہ تو دھوکے سے نکل گیا تھا، تاکہ وہ جو قصور ہوا ہے اس کی تلافی ہو جائے۔ تو اللہ کے علاوہ کسی کے نام کی قسم کھانا جائز نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسمیں کھائیں، ضرورت تھی قسم کھا کے بتایا، لیکن خود آپ نے اللہ کے علاوہ کی قسم نہیں کھائی۔ کیا کہا آپ نے؟ ورب ابراہیم، ابراہیم کے رب کی قسم، ورب موسیٰ، موسیٰ کے رب کی قسم، ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم۔ ہر جگہ قسم کس کی ہے؟ اللہ کی قسم ہے۔ آپ نے فرمایا کہ عائشہ جب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو تو پتہ چل جاتا ہے، اور جب تم ناراض ہوتی ہو جب بھی معلوم ہو جاتا ہے، اور کوئی اگر نبی سے ناراض ہو جائے تو اس کے ایمان کی خیریت نہیں ہے۔ نبی سے ناراض ہو کے کہاں جاؤ گے؟ اللہ سے ناراض۔ مگر یہ مومنہ بھی ہیں، امتی بھی ہیں، مگر ان کا ایک رشتہ اور بھی ہے، یہ زوجہ ہیں، بیوی ہیں، کس کی؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان کو ناز کرنے کا، روٹھنے کا حق حاصل ہے۔ جب تو خفا ہوتی تو پتہ چل جاتا، جب خوش ہوتی ہو حضور کیسے پتہ چلتا ہے آپ کو؟ آپ نے فرمایا عائشہ جب تم ہم سے خفا ہوتی ہو تو کہتی ہو ربی ابراہیم، ربی موسیٰ، موسیٰ کے رب کی قسم، ابراہیم کے رب کی قسم، میرا نام نہیں لیتی۔ اور جب تم خوش ہوتی ہے تو کہو ربی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب کی قسم۔
तो हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तो बहुत ज़हीन थी, कहने ला अहजुरु इल्ला इस्मका, हुजूर हम आपको थोड़ी छोड़ सकते हैं, सिर्फ आपका नाम लेना थोड़ी देर के लिए छोड़ देते लेकिन आपको नहीं छोड़ सकते। तो कसम खाई आपने, गैरुल्लाह की कसम खाने से मना किया आपने, आपने खुद कभी नहीं खाई। लेकिन कुरान करीम में जब आप देखेंगे तो अल्लाह ने बहुत सारी चीज़ों की कसमें खाई। अल्लाह मालिक है, अल्लाह खालिक है, अल्लाह रब है, वो जो चाहे करे उससे सवाल नहीं किया जा सकता, उससे बात पुरस नहीं की जा सकती, उसके ऊपर एतराज नहीं किया जा सकता। अच्छा, और अगर कसम खाई जाती तो किस चीज़ की खाई जाती? कभी किसी मामूली चीज़ की कसम कोई नहीं खाता है ना, बड़ी चीज़ की कसम खाता है जिसकी अहमियत हो। रिज्क की कसम खा रहे हैं साहब, औलाद की कसम खा रहे हैं, मक्खी की कसम खाई किसी, मच्छर की कसम खाई, मामूली चीज़ें हैं। गैरुल्लाह की कसम अगर आदमी खा रहा है इसका मतलब ये है वो उसको आजमत दे रहा है, हालांकि सबसे आजमत वाली जात अकेले अल्लाह की है। अल्लाह की कसम खाए, और अल्लाह ताला का मामला क्या है, वो जिस चीज की भी चाहे कसम खाए, इसलिए उससे अजमत वाला तो कोई है ही नहीं। अल्लाह ताला ने कसम खाई मुख्तलिफ चीज़ों की, इस बारे में इससे पहले भी आया और दूसरी जगह भी आया, घोड़ों की भी कसम है, हवाओं की भी कसम है, इसी तरीके से सूरज की भी कसम है, वज़ुहा वल्लैल वश्शम्सि वज़ुहाहा, ये सब क्या है, ला उस्मु बिहाज़ल बलद, सब कसमें हैं। अल्लाह जब किसी चीज़ की कसम खाता, वल असर, ज़माने की कसम, अल्लाह जब किसी चीज़ की कसम खाता है, अव्वलन अल्लाह को तो कसम खाने की ज़रूरत है ही नहीं, अल्लाह तो सच्चा है ही, उमर तुम अल्लाह कीला, लेकिन अल्लाह ताला बंदों की ज़बान में बात कर रहा है, बंदों को समझा, बंदों की जबान में बात कर, बंदों का मामला ये है जब कोई कसम खा लेता था तो वो समझते थे ये झूठ नहीं बोल रहा। ये उस जमाने की बात है जब कुफ्र का जमाना था, शिर्क का जमाना था, इसने कसम खा ली अब ये झूठ नहीं बोल रहा है। आज का जमाना तो उस जमाने से बुरा आ गया कि लोग बाकायदा झूठी झूठ बोल के कसम खा रहे, जानते हैं कि झूठ है और फिर भी कसम खा रहे, ये बहुत बड़ा गुनाह है। अल्लाह इसकी जो सजा देगा वो सजा देगा, इतनी बड़ी सजा है, इसको यमीन गुमूस कहा गया, यानी वो आदमी डूब गया किसमें, गुनाहों के समंदर में, इसका कोई तला, इसका कोई कफारा नहीं है। कफारा किसे कहते हैं, जो गलती हो गई उसका कुछ भरपाई हो जाए, लेकिन ये इतना बड़ा जुर्म है इसको भरने के लिए कोई कफारा है ही नहीं। इतना बड़ा गुनाह, इतना बड़ा पाप, एक सजा और अल्लाह इसकी देता है, वो सजा क्या होता है, ऐसे लोगों को ये सजा देता है, अल्लाह उनको औलाद से महरूम कर देता है। बीवियां बांझ हो जाती हैं, इलाज कर रहे हैं, क्या सजा है ये, कसम खाई थी। तो गर्ज़े के कुरान पाक में मुख्तलिफ चीज़ों की कसमें हैं, अल्लाह ने जो कसम जहां खाई है बिला वजह नहीं खाई, उसके अंदर कोई ना कोई वहां पर फायदा है, खास कोई खास मकसद है। यहां कसम अल्लाह ने काहे की खाई, दो फलों की कसम खाई, इंजीर की कसम, जैतून की कसम, एक तूर पहाड़ की कसम और दूसरे अमन वाले शहर की कसम, इसमें क्या हिकमत है, इंजीर में क्या खास बात है जो इंजीर की कसम खाई, अल्लाह तवज्जो दिला रहा है मामूली मत समझो, इसके अंदर कोई खास बात है। एक बुजुर्ग ने ख्वाब में देखा और कहा, बहुत बीमार थे और उन्होंने कहा कि मुझे ख्वाब में किसी ने बताया ऐसी चीज अगर आप खाएं जो दो ला के बीच में है तो तुम्हारी शिफा हो जाएगी, ऐसी चीज खाओ जो दो ला के बीच में आती, जिसमें दो मरतबा ला आता है तो तुम्हें शिफा हो जाएगी। वो आलिम बहुत बड़े थे, मोहम्मद इब्ने सीरीन, कहने जैतून खा लो शिफा हो जाएगी। कुरान में ला शर्कियत वला गर्बिया दो मरतबा लाया, ला शर्कियत वला गर्बिया, जैतून के बारे में। तो गर्दे की उसकी कुछ खसूसियात हैं, इंशाअल्लाह उसका फिर तज़किरा होगा, अल्लाह इन गुज़ारिशात को कबूल फरमाए।
मोहम्मद अनीस साहब की अहलिया की तबीयत ख़राब, सर में दर्द बहुत ज़्यादा हो रहा है, अल्लाह ताला उनको शिफा अता फरमाए। मोहम्मद बिलाल साहब की तबीयत ख़राब है, अल्लाह शिफा अता फरमाए। अब्दुल अजीज़ साहब की तबीयत ख़राब है, अब्दुल हादी की तबीयत ख़राब है। और पूछ रहे हाथ पीछे बांधना कैसा है, पीछे हाथ बांधना अच्छा नहीं है, मजबूरी कोई हो तो। बहुत से लोग हाथ पीछे बांधे रहते हैं, मुनासिब नहीं, अच्छा नहीं है। जहन्नमियों को पीछे से नामे आमाल दिया जाएगा हाथ बांध के। मोहम्मद वसीम की अहलिया की तबीयत ख़राब है, अल्लाह शिफा अता फरमाए। हाजी बाबू की तबीयत ख़राब है, अल्लाह शिफा अता फरमाए। शहाबुद्दीन की बेटी के दिल में सुराख है, अल्लाह रहम फरमाए, शिफा अता फरमाए। इंशा शादी होगी, अल्लाह ताला आसानी और आफियत के साथ पाए तकमील तक इस शादी को पहुँचा दे, अल्लाह आसानी पैदा फरमा। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना वफिल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन्नार। ऐ अल्लाह हम सब की हाज़िरी को अपनी रहमत से कबूल फरमा, ईमान कामिल अता फरमा, आमाल सालिहा की तौफीक अता फरमा, नफ्स शैतान के धोखे से, बुरे कामों से, बुरी बातों से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह इस दरस कुरान को अपनी रहमत से कबूल फरमा, इसके फैज़ को घर घर के अंदर पहुँचा दे, इसकी बरकत से अकायद आमाल अखलाक मुआशरे की इस्लाह फरमा, इसको हम सब की नजात और मगफ़रत का ज़रिया बना दे, इसकी बरकत से बीमारों को शिफा अता फरमा, हाजतमंदों की हाजतों को पूरा फरमा। जिन्होंने दुआओं के लिए लिखा या ज़बानी कहा या नहीं कह सके, उनको हमसे उम्मीद है कि उनका हम पर हक है, उन सब के नेक मकासद में कामयाबी नसीब फरमा। ऐ अल्लाह जो इम्तिहान बच्चे दे रहे हैं या देने वाले हैं, उनके इम्तिहान को आसान फरमा, उसमें कामयाबी अता फरमा। जो मुलाजिमत की तलाश में है, उनको अच्छी मुलाजिमत अता फरमा। ऐ अल्लाह हलाल रोज़ी हासिल करने की तौफीक अता फरमा, कारोबार में बरकत अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारे मुल्क की, हमारे शहर की, हमारे वतन की फ़िरका परस्तों की शरारत से हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह ज़ालिमाना कानून बनाकर जो तेरे बंदों को आजिज करना चाहते हैं, ऐ अल्लाह उनको उनके मकसद में नाकाम, ख़ायब और खासिर फरमा दे। ऐ अल्लाह उनकी तदबीरों को उन्हीं पर उलट दे। ऐ अल्लाह उनके दिमागों को माऊफ कर दे। ऐ अल्लाह तू खुद उनसे इंतकाम ले ले। ऐ अल्लाह जो इस सिलसिले में कोशिश कर रहे हैं, उनकी कोशिशों को कामयाब फरमा। जान की, माल की, इज्जत की, आबरू की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह हरमैन शरीफैन की, मस्जिद अक्सा की हिफाजत फरमा। जहाँ कहीं तेरे बंदे परेशान हाल गैब से, उनकी मदद फरमा। जो दुनिया से जा चुके उन सबको माफ़ फरमा। ऐ अल्लाह हम सबको इस्लाम पर जिंदा रख, ईमान पर मौत दे, ईमान वालों के साथ हश्र फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन व सल्लल्लाहु